दोस्तों, एक डॉग सी नंबर बास्केट में चला जाता है। दोस्तों ये क्या, ये तो पूरे घूमने लगा। क्या दोस्तों आप बोल सकते हो कि कौन सी नंबर बास्केट में डॉग है? तो ध्यान से देखो, अगर ध्यान एक सेकंड के लिए इधर उधर भाग गया तो तुम नहीं बोल पाओगे। इसीलिए ध्यान से देखो और बोलो किस बास्केट में डॉग है। अब सभी बास्केट रुक गया है। अभी बोलो, ए नंबर बास्केट में डॉग था।